अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप सब लोग कैसे हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक हूँ। स्टार्ट करते हैं अपना डे। कफ ड्रॉप्स बनाए हैं मैंने और बहुत ही आसान है। अगर किसी को इसकी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, तो फिर मैं आपको ये रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही इजी है और बहुत ही अमेजिंग है। कलर और कंसिस्टेंसी इसकी ये होगी। और मैंने वीडियो नहीं निकाल सकी क्योंकि जल्दी जल्दी करना होता है, वरना ये सख्त हो जाती है। सुबह का नाश्ता मैंने कर दिया था, पराठा और चाय। व्लॉग मैं आपको पता है देर से स्टार्ट कर देती हूँ शुरू से ही। और फिर मुझे सोच में आया मुझे तो शूट भी करना है व्लॉग। और पराठा बहुत क्रिस्पी और अच्छा बना था। आज का हमारा था ग्रॉसरी प्लान, तो हम जा रहे थे। मौसम बहुत अच्छा था और इंतहाई गर्म था। इंतहाई तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन गर्म था मौसम। अच्छा था, जैसे मज़ा आ रहा है हीटर में सर्दी में, बहुत मज़ा आ रहा था। तो उसके बाद हमारी एंट्री हो गई इम्तियाज़ स्टोर पर और उधर मैंने थोड़ा सा शूट किया। फिर मेरे ख़्याल से ये रिस्ट्रिक्टेड एरिया था, शायद उन्होंने वीडियो से मना किया हुआ था। तो यहाँ पे मैं हल्की फुल्की मैंने क्लिप्स जितनी हो सकी मैंने उधर क्लिपिंग की। फिर जो है हम बिलिंग की तरफ आ गए और मैंने डरते डरते क्लिप निकाला। मैंने कहा कि क्या पता इधर भी मुझे मना करें, लेकिन किसी ने मुझे मना नहीं किया, ना शुरू में ना अभी मना किया। आज के सालन में मैंने बनाया था आलू और प्याज, और उसके साथ मैंने रोटियां बनाई थी। और आज का व्लॉग इतना थोड़ा सा है, ये थोड़े से पराठे भी बनाए थे। आज का व्लॉग थोड़ा सा ऐसा इसलिए थोड़ा सा है क्योंकि टुडे वाज अ वेरी बिजी डे एंड हैक्टिक डे, और इंटरनेट का भी पता नहीं क्या इशू आ रहा है, तो व्लॉग भी लेट से हो रहा है। इंशाल्लाह दुआ अल्लाह ताला से यही है कि हम जुड़े रहें और आपके लिए बहुत सारी सी इंफॉर्मेशन सी वीडियोस लेकर आएँ और बहुत सारी सी आए। ये जो मैंने ड्रॉप्स कप टॉप्स की आपको दिखाई है, बहुत अच्छी है रेसिपी। अगर आप मुझे कहेंगे तो फिर ये रेसिपी मैं अपलोड करूँगी, वरना आई विल नॉट वेस्ट माय टाइम एनी हाउ। तो अगर आपको वीडियोस हमारी अच्छी लगती हैं तो हमारे वीडियोस को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। अल्लाह हाफ़िज़, हमें दुआओं में याद रखिएगा और मिलते हैं कल के व्लॉग में। पता नहीं ये ब्लॉग कब डलेगा, इंटरनेट की वजह से मैं कोशिश करती हूँ कि ये व्लॉग जो है जल्दी से अपलोड हो जाए।